प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी की मन की बात अने हवे नजर सुपरफास्ट समाचार पर। नर्मदा डेमनी सपाटी में घटाड़ो, डेमनी सपाटी 137.59 मीटर थी गई। सुरेन्द्रनगर नो गोखरवाड़ा डेम ओवरफ्लो थयो, चूड़ा तालुका में आवेलो छे गोखरवाड़ा डेम। भारे वरसाद उपरवासना वरसाद पगले डेम छलकायो, डेम ओवरफ्लो थता नीचाणवाड़ा विस्तारों में न जवा ताकीद। डेम छलकाता स्थानिक खेडूतों में खुशी की लहर। नर्मदा जिला में वहली सवारथी धोधमार वरसाद, भारे वरसाद ने कारण अनेक विस्तारों में पाणी भराया। राजपीपळा साकबारा तालुका में डेडियापाड़ा और तिलकवाड़ा में मेघमहर। नवसारी जिला में सवारथी वरसादी माहौल, वादळछाया वातावरण वच्चे धोधमार वरसाद। भारे वरसादथी नीचाणवाड़ा विस्तारों में पाणी भराया। हवामान विभागे पण दक्षिण गुजरात भागों माटे करी छे वरसादनी आगाही। वलसाड़ घणा विस्तार में धोधमार वरसाद, गाजवीज साथ तोफानी वरसाद वरस्यो। भारे वरसादथी वलसाड़ना रस्ता पर भराया पाणी, वापी पारडी सहित तालुकाओं में वरसाद। चोमासु विदाय लेशे परंतु मेघराजा नहीं, हवामान निष्णात अंबालाल पटेले करी छे आगाही। 24 થી લઈને 25 સપ્ટેમ્બર બાદ વરસાદનું જોર વધવાની શક્યતા, દક્ષિણ ગુજરાત અને સૌરાષ્ટ્રમાં ભારે વરસાદની આગાહી। 30 સપ્ટેમ્બરથી બંગાળના ઉપસાગરમાં ચક્રવાત સક્રિય થશે, હવામાન નિષ્ણાત અંબાલાલ પટેલની આગાહી। ચક્રવાત ડિસેમ્બર સુધી ચાલુ રહે તેવી શક્યતા, ચક્રવાતની અસરથી ગુજરાતમાં ભારે વરસાદ પડી શકે। રાજ્યમાં 4 દિવસ મધ્યમથી સામાન્ય વરસાદની આગાહી, કેટલાક વિસ્તારોમાં થઈ શકે થંડર સ્ટ્રોમ એક્ટિવિટી, 40 કિલોમીટરની ઝડપે ફૂંકાઈ શકે છે પવન, તેજ પવન, ગાજવીજ સાથે સામાન્ય વરસાદ થઈ શકે। આજે દક્ષિણ ગુજરાતના ભાગો ઉપરાંત દમણ દાદરાનગર હવેલીમાં મધ્યમથી સામાન્ય વરસાદ થઈ શકે, મહેસાણા સાબરકાંઠા અમદાવાદ આણંદ અને અરવલ્લીમાં થઈ શકે વરસાદ, દાહોદ ગાંધીનગર ખેડા મહીસાગર પંચમહાલમાં સામાન્યથી મધ્યમ વરસાદ। गढ़ा बाद बोटाद शहर में वरसाद, जिला में वातावरण में पलटा बाद धोधमार वरसाद शुरू थयो। टावर रोड साड़ंगपुर रोड भावनगर रोड गढ़ा रोड पर वरसाद। बोटादना बरवाड़ा तेमज ग्राम्य विस्तारों में वरसाद, कुंडड़ बेला टिंबला खांभड़ा सहित गामों में वरसाद, वादळछाया वातावरण वच्चे धोधमार वरसाद। सुरेन्द्रनगर में भारे वरसाद वच्चे दीवाल धराशायी थी, चूड़ा में नदी कांठे गढ़नी दीवाल तूटता दौड़धाम मची। चूड़ा में 4 કલાક में नोधायो हतो 5 ઇંચ वरसाद, पानी की आवक वधता वासल डेम नजीक विस्तारों में एलर्ट। अरवली जिला ना बायड में धोधमार वरसाद वरस्यो, वरसाद वच्चे गणपति ने विदाय अपाई। वरसादी माहौल वच्चे गणपति विसर्जन करवामां आव्युं, भक्तोए नाचगान साथे गणपति ने विदाय आपी। અરવલ્લીના બાયડમાં વરસાદી માહોલ છવાયો, બાયડ તાલુકા વિસ્તારમાં 2 ઇંચ વરસાદ, ભારે વરસાદને કારણે વારાશી નદીમાં ઘોડાપુરથી વારેણાથી બોરમઠના કોઝવે પર પાણી ફરી વળ્યા। રાજકોટના લોધિકા તાલુકાના ગ્રામ્ય વિસ્તારોમાં વરસાદ, ખેતરોમાં પણ ભરાયા પાણી। લક્ષ્મી ઇટાડા પામભર ઇટાડા નાનાવડા ઈડર સહિતના ગ્રામ્ય વિસ્તારોમાં વરસાદ, કપાસ મગફળી સહિતના ખેત પાકોને ફાયદો થશે। અમરેલીના સાવરકુંડલાના ગ્રામ્ય વિસ્તારોમાં પણ વરસાદી માહોલ જામ્યો, ગાધકડા ખડસલી સહિતના ગ્રામ્ય વિસ્તારોમાં વરસાદ, કાચા સોના સમાન પડેલા વરસાદથી ખેડૂતો ખુશખુશાલ। ડાંગના સાપુતારામાં ધોધમાર વરસાદ વરસ્યો, પ્રવાસીઓમાં ખુશીની લહેર છવાઈ। રજાનો ગાળો હોવાથી હિલ સ્ટેશન પર પ્રવાસીઓનો ધસારો, સાપુતારાના રમણીય દ્રશ્યો સામે આવ્યા। પંચમહાલના ગ્રામ્ય વિસ્તારોમાં ધોધમાર વરસાદ, ઘોગંબાના પૂર્વ વિસ્તાર અને મોરવા હડફના મોરા પંથકમાં વરસાદથી ખેડૂતોને પાક નુકસાનની ભીતિ, વરસાદી માહોલમાં ખેડૂતો દ્વારા મકાઈની લણણી ચાલુ હોવાથી ભય। નાગપુરમાં કેટલાય વિસ્તારોમાં ભારે વરસાદ અને પૂર જેવી સ્થિતિ સર્જાઈ, જે બાદ કેટલાય વાહનો ક્ષતિગ્રસ્ત બન્યા, જેને લઈ રહીશોએ વેઠવી પડી ભારે હાલાકી। બિહાર અને ઝારખંડમાં હવામાન વિભાગનું એલર્ટ, અનેક જિલ્લામાં ભારે વરસાદની અપાઈ ચેતવણી। વૈશાલીમાં સતત વરસાદને પગલે લોકોની મુશ્કેલીમાં વધારો, ભારે વરસાદના કારણે મુજફ્ફરપુર હાજીપુર નેશનલ હાઈવે 22 પર ભરાયા પાણી, હાઈવે પર પાણી ભરાતા વાહન ચાલકોને હાલાકી, ખેતરો જળમગ્ન થતા ખેડૂતોને નુકસાન। ગોપાલગંજમાં ચોમાસુ સંપૂર્ણ રીતે સક્રિય, છેલ્લા 3 દિવસથી સતત વરસાદ પડતા ખેડૂતોમાં રાહત, તો બીજી બાજુ હવામાન વિભાગે આજે વરસાદનું એલર્ટ જાહેર કર્યું। પાકુરના ઇસ્લામપુર પશ્ચિમવાડાના લોકો મસના નદીમાં થઈ રહેલા ધોવાણથી પરેશાન, ધોવાણને કારણે અનેક ઘરો પર તોળાઈ રહ્યો છે ખતરો।
सुपौल में भारे वरसाद थी लोगों ने हालाकी। शुक्रवार रात थी सतत वरसाद चालू रहवा थी जनजीवन प्रभावित। कोसी नदी की जलसपाटी में सामान्य वधारो। सतत वरसादी माहौल जोता तंत्र सतर्क। बचाव कामगिरी माटे टीम तैनात। वैशाली में सतत वरसाद थी लोगों ने मुश्किल में वधारो। भारे वरसाद थी गोरोल में मुजफ्फरपुर हाजीपुर नेशनल हाईवे 22 पर पानी भराया तो अनेक खेतरो तड़ाव में फेरवाई जता खेडूतों की चिंता में वधारो। भारे वरसाद थी जनजीवन अस्त व्यस्त। गुजरात ने मळशे त्रीजी वंदे भारत ट्रेन। पीएम मोदी गुजरात की जनता ने आपसे भेट। अमदावाद थी जामनगर वच्चे शुरू थशे वंदे भारत ट्रेन। नवी ट्रेन थी सौराष्ट्रवासियों ने थशे सीधो लाभ। आज वंदे भारत ट्रेन नु लोकार्पण। कच्छमां हरामीनाळा विस्तार थी झड़पायो पाकिस्तानी शख्स। पेट्रोलिंग दरमियान बीएसएफे करी अटकायत। पाकिस्तानी शख्स पास थी घूवड़ बण्यु। बीएसएफे बॉर्डर नजीक पेट्रोलिंग दरमियान घुसणखोर ने झड़प्यो। सूरतना मांगरोळमां दीपड़ानी दहशत। सावा गाममां दीपड़ाना आतंकने कारणे लोकोमां भय। 19 तारीखे दीपड़ाए बाळक पर हुमलो करता बाळकनुं निपजुं मौत। दीपड़ाने पांजरी पूरवा स्थानिकोए करी मांग। राजकोटनो माधापर ओवरब्रिज ने सीएम भूपेन्द्र पटेल आवतीकाले खुल्लो मुकशे। 60 करोड़ खर्चे निर्माण थयेला ब्रिज की लंबाई 1124 मीटर जारे 23.82 मीटर की पहोळाई छे। ब्रिज खुल्लो मुकाता ट्राफिक की समस्या हळवी थशे। नर्मदा नदी पर मालसर पासे बनेला ब्रिजनू कराशे लोकार्पण। 225 करोड़ खर्चे बनेला ब्रिजनू पीएम मोदी हस्ते थशे लोकार्पण। वडोदरा ने भरूच और नर्मदा ने टूंका अंतर थी जोड़वा ब्रिजनू निर्माण। राजकोटना जेतपुर में वीज करंट लागता युवक नु मौत निपजू। सामाकांठा विस्तार में सिलाई काम करती वक्त वीज करंट लाग्यो हतो। मृतदेह ने पोस्टमार्टम माटे सरकारी हॉस्पिटल खसेड़ायो। पुलिस से वधु तपास हाथ धरी। खेड़ा में धार्मिक और राजकीय झंडाओं विवाद ने उकेलवा पुलिस नो नवतर प्रयोग। जाहिर में धार्मिक झंडीओ नहीं परंतु राष्ट्रध्वज फरकावा अनुरोध। ताजेतर में धार्मिक झंडाओं ने लई विवाद थयो हतो जेने लई पुलिसे राष्ट्रवाद ने प्राधान्य आपवा प्रयोग कर्यो हतो। संकलन बैठक में इमरान खेड़ावाला आरोप पर पूर्व धारासभ्य भूषण भट्टना ट्विटर द्वारा प्रत्याघात। तेमणे कह्यु कि देखाड़ा माटे फोटो पड़ावानुं काम बंद करो। ज्यांथी मत मळ्या छे त्यां ज दादागिरी करवानो प्रयत्न थयो। गुजरात कोंग्रेसना प्रभारी मुकुल वासनिक आजथी बे दिवस गुजरात में। आज अमदावाद जिल्लाना प्रभारीओ साथे बैठक करशे। आवतीकाले बनासकांठामां जन अधिकार बाइक रेली करशे। बनासकांठाना होद्देदारो साथे करशे बैठक। राजकोट में सिटी बस चालक बेफाम। सिटी बस चालके महिला ने लीधी अड़फेटे। आनंद बंगला चौक विस्तार में महिला ने अड़फेटे लेता रोषे भरायेला लोकोए बस में करी तोड़फोड़। गुजरात यूनिवर्सिटी उत्तरवही कांडना बे आरोपी की धरपकड़। आरोपीए स्ट्रॉग रूम पटावाड़ा संपर्क कर कौभांड आचर्यू। आरोपी एक पेपर दी 50,000 सुधी की रकम पड़ावता था। बन्ने आरोपी हाल क्राइम ब्रांच की पकड़ में। आरोपी 3 वर्षथी उत्तरवही कांड आथरी रह्या होवानो खुलासो। लगभग 59 जेटला विद्यार्थीओने आ कांड द्वारा पास कराव्या होवानो खुलासो। आरोपीओ नर्सिंग अने फिजियोथेरापीना विद्यार्थीओने वधु टार्गेट करता हता। वडाप्रधान मोदीना कार्यक्रममां फरी फेरफार। 26मीए गुजरात आवशे पीएम। वायब्रंट गुजरात समिटना 20 वर्षनी उजवणी सायन्स सिटीमां थवानी छे। बोडेलीमां सभानुं संबोधन करशे पीएम। वर्ष 2022 चलनी नोटोना केसनो वोंटेड आरोपी झड़पायो। महिसागर एसओजीए फिल्मी स्टाइल में यात्राळुनो वेश धारण करी आरोपी ने झड़पी लीधो। पुलिस की बातमी मुजब आरोपी संगमा पगपाड़ा अंबाजी जई रह्यो हतो। सूरतना मिनी बजार विस्तार में हीरा वेराता तेने वीणवा लोकोनी पड़ा पड़ी। हीरा उद्योग में आवेली मंदी थी वेपारियों में रोष। जाहिर मार्ग पर फेंकी दीधा हीरा। अमुक लोग रस्ता पर हीरानी चकासणी करता पण देखाया। सूरत में सस्ता अनाज नु बारोबार वेचाण थतु होवानु कौभांड। जनता नगर नी सस्ता अनाज नी दुकान माथी अनाज टेम्पा में भरातु हतु अने स्थानिकोए झड़पी पाड्यो। स्थानिकोए वीडियो बनावता टेम्पो चालके मारपीट करी। पोलीसे टेम्पो कब्जे करी तपास हाथ धरी। सूरत में पलसाणा में फेब्रिकेशन कंपनी में आग लागी। फायर विभाग की टीम पहुंची घटनास्थले। गणतरी कलाक में आग पर मेळवायो काबू। आग में कोई जानहानि ना समाचार नहीं। अमदावादना रामोल पुलिस चौकी नजीक कंपनी में भीषण आग लागी। केमिकल कंपनी में विकराळ आग लागता अफरा तफरी मची। फायर ब्रिगेड की टीमें भारी जहमत बाद आग काबू में करी। अमदावादनी ईदगाह सर्कल पासेनो वीडियो थयो वायरल। बे जूथो मोड़ी रात्रे आमने सामने आवता घर्षण। पुलिसे स्थल पर पहुंची मामलो शांत पाड्यो।
सूरत में सगीरा साथे दुष्कर्म, पुलिस आरोपी की धरपकड़ करी। सगीरा ने शारीरिक तकलीफ थता हॉस्पिटले लई जवाई अने समग्र मामलो सामे आव्यो। आरोपी छेल्ला दोढ़ महीना थी दुष्कर्म आचरतो होवानुं खुल्युं। सूरतना उतराण पुलिस मथकना पीएसआई सामे आक्षेप, पीएसआईए 10 लाख रूपयानी लांच मांग्यानो आरोप। लांच लेवा मोकलेला बे पैकी एक आरोपी पकड़ायो, जाणवा जोग फरियाद दाखल न करवा लांच मांगी हती। गीर सोमनाथ में तस्करों आतंक, मोबाइल शॉप में 1 लाख रोकड़ सहित मोबाइल की चोरी, दुकान ताड़ा तोड़ने करी चोरी। पेट्रोलिंग में रहेला सर्वेलेंस स्टाफे तस्करों की करी धरपकड़। न्यूज 18 गुजराती अहवाल की असर, जामनगर एक अहवाल बाद तंत्र दौड़ू थू। जाहिर रस्ता पर अजाण्या व्यक्तिओ द्वारा मधमाखी उछेर कराई रहो अहवाल, ग्राम पंचायते कार्यवाही हाथ धरी। अमदावादना साणंद में अंगत अदावत में मारामारी, हथियारों साथे पहुंचेला केटलाक लोको सीसीटीवी कैमरा में कैद। जीवथी मारी नाखवानी धमकी साथे आधेड़ ने मार मरायो, गंभीर हालत में आधेड़नी हॉस्पिटल में सारवार चाले। पुलिसे फरियाद नोंधीने वधु कार्यवाही हाथ धरी। गांधीनगर में असामाजिक तत्वों बेफाम, गांधीनगर ग2 सर्कल नजीक करी मारामारी। पावभाजी ने लारी चलावता व्यापारी ने ढोर मार मार्यो, रूपयानी लेती देती में हमलो करायो। व्यापारी ने गंभीर इजा थता हॉस्पिटल खसेड़ायो। पुलिसे मारामारी मामले वधु कार्यवाही हाथ धरी। भावनगरना कुमुदवाड़ी विस्तार में मोबाइल दुकानना मालिक पर हुमलो, 4 अजाण्या आरोपीए हथियारों साथे दुकान मालिक पर हुमलो कर्यो। हुमलामां दुकानना मालिक ने इजाओ थता हॉस्पिटल खसेड़ायो। हुमलाखोरो मारामारी बाद दुकानदारनी बाइक लईने थया फरार। यात्राधाम अंबाजी में भक्तों घोड़ापूर उमटू, मंदिर चाचर चौक में बोलमाड़ी अंबे जय जय अंबे नाद गूंजी उठ्या। मेला बीजा दिवसे वरसाद पड़े तेवी शक्यता, सवार थी आकाश में वरसादी वादळों छवायेला जोवा मळ्या। अंबाजी में भादरवी पूनमना मेला प्रथम दिवसे 2.25 लाख यात्रिकोए मां अंबाना दर्शन कर्या, तो प्रथम दिवसे ज मंदिर शिखरे 100 जेटली ध्वजाओ चढ़ी। मेळाना प्रथम दिवसे जमोहन थाळना 1.5 लाख अने चिक्कीना 6 हजार पेकेटनु वितरण, तो मंदिरने प्रथम दिवसे 56 लाख 38 हजार नी दाननी आवक थई। पूनमना मेळाने लई पदयात्रीओमां उत्साहनो माहोल। अंबाजी मेळो निर्विघ्न परिपूर्ण थाय ते माटे अंबाजी मंदिरमां होम हवन कराया। हवनमां जिला कलेक्टरे आहुति आपी, चाचर चौकमां यात्रिकोनी सुखाकारी माटे हवन करवामां आव्यो। अंबाजी में भादरवी पूनमना मेला की जोरशोर की शुरूआत, जिलाना उच्च अधिकारीओए माताजी रथ खेंची मेला प्रारंभ कराव्यो। भादरवी पूनमना मेला ने लई अंबाजी और दाता की महत्तम शालाओं में शैक्षणिक कार्य बंद रहेशे। अंबाजी में मेला में आवता भक्तों माटे निःशुल्क भोजन की व्यवस्था कराई। कलेक्टर तेमज उच्च अधिकारीओए पदयात्रीओ ने भोजन पीरसी प्रारंभ कराव्यो। यात्रिकों आरोग्य ने ध्यान में राखी शुद्ध और सात्विक भोजन पीरसाय। भादरवी पूनमना मेळाना प्रथम दिवसे हजारों श्रद्धाळुओ उमटिया। अंबाजी मंदिर में परिसर में भक्तों की भीड़ उमटी गई। भक्तों चाचर चौक में गरबा की रमझट बोलावी, अंबाजी जता मार्गो पर बोलमाड़ी अंबे जय जय अंबेना नाद गूंजिया। अंबाजी में पूनमना मेला में कलेक्टर वरुण कुमार बरनवाल हस्ते वर्चुअल रियालिटी केन्द्र उद्घाटन, एक ज स्थले थी अंबाजी मंदिर, गब्बर, 51 शक्तिपीठ सहित स्थलों दर्शन की अनुभूति मिली सकाशे। भक्तों ने सुविधा लाभ लेवा अपील। नर्मदामा क्रिकेटनी थीम पर गणेश पंडाल बनावायो, भारतनी जर्सी में क्रिकेट रमता गणपति ने जोवा दर्शनार्थीओनी भीड़ उमटी। एशिया कप बाद वर्ल्ड कप जीतवानी आशा साथे क्रिकेटनी थीम पर डेकोरेशन करायो। सूरत में गणेश उत्सवनी धामधूमथी उजवणी, महिधरपुरा में बाळको द्वारा बनावाई राम मंदिरनी थीम, अयोध्या में बनी रहेला राम मंदिर जेवुं ज आबेहूब मंदिर जोवा श्रद्धाळुओ उमट्या। प्रधानमंत्री मोदीए करी 105मी वार मन की बात, चंद्रयान 3 अने G20 उल्लेख कर्यो, साथे ज पीएमए विश्व पर्यावरण दिवस नो पण उल्लेख कर्यो। कह्युं भारत में फरवा माटे ना अनेक स्थळो टूरिज्म क्षेत्रनु प्राधान्य वधारवुं पड़शे। झारखंडना पलामूमां संबलपुर जम्मू तवी ट्रेन में लूंट, छिपाडोहर अने बरवाडी स्टेशन वच्चे लूंट, 10 यात्री साथे लूंटफाट दरमियान मारपीट थई। समग्र मामले रेलवे पोलीसे तपास शुरू करी। G20 ने लई डॉक्टर एस जयशंकर निवेदन, G20 समिट में घना लोग आश्चर्यचकित थया कि अमे खरेखर बधाने एक साथ लाव्या, कदाच केटलाक लोकोनु एक जूथ हजू पण विचारतु हशे कि आ शक्य केवी रीते बन्यु। चंद्र पर दिवस थता इसरो द्वारा लैंडर अने रोवर ने जगाड़वानो प्रयास, परंतु विक्रम के प्रज्ञान तरफ थी कोई प्रतिक्रिया नहीं। त्यारे इसरोए कह्युं विक्रम प्रज्ञान ने सूरजनो पूरतो प्रकाश मळशे त्यारे जागी जशे।
भारते पाकिस्तान ने आप्यो जड़वातोड़ जवाब। यूएनजीए में काश्मीर नो मुद्दो उठावता पाकिस्तान घेरायु। भारत की फर्स्ट सेक्रेटरी पेटल गहलोते आप्यो जवाब। पीओके खाली करो, आतंकवाद नो सफायो करो। जम्मू काश्मीर लद्दाख भारत नो अभिन्न अंग छे। बेगूसराय में असामाजिक तत्वों आतंक। हैंडपंप हैंडल वड़े तोड़ू शिवलिंग। मुस्लिम युवके नशा की हालत में शिवलिंग तोड़ा स्थानिकों आरोप। घटना ने लई तंत्रे हाथ धरी तपास। बेगूसराय में शिवलिंग तोड़वा की घटना पर सांसद गिरिराज सिंह बिहार सरकार पर प्रहार कर। कहू बिहार में हिंदुओं साथ वधी रही है गुनाखोरी। आंध्र प्रदेश पूर्व सीएम चंद्रबाबू नायडू सुप्रीम कोर्ट ना दरवाजा खखड़ाव्या। कौशल्य विकास कौभांड केस में एफआईआर और रिमांड आदेश ने पड़कार। सांसद निशिकांत दुबे संसद में रमेश विधुड़ी अमर्यादित निवेदन सामे वांधो व्यक्त कर्यो। कहू आवा निवेदनों सभ्य समाज माटे सारा नथी। भाजप अध्यक्ष जेपी नड्डाए कांग्रेस सांसद जयराम रमेश ट्वीट पर वर्तो प्रहार कर्यो। कहू कांग्रेस की आ मानसिकता तेमनुं निम्न स्तर दर्शावे छे। कांग्रेस सांसद जयराम रमेशे पीएम मोदी पर प्रहार कर्यो। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर द्वारा नवा संसद भवन ने मोदी मल्टीप्लेक्स गणाव्यो। काश्मीर खीण में शुष्क हवामान ने कारण झेलम नदी जलस्तर 70 वर्ष में सौथी नीचा स्तरे पहुंच्यु। चोमासु पूरू थई गयु तेम छतां सिंचाई की समस्या यथावत। पाणी की अछत कारण खेडूतो सहित सौ कोईनी हालत कफोड़ी। पूंछ जिला में सेना मोटू ऑपरेशन। खरीद करमाड़ा सेक्टर में अंकुश रेखा पर शंकास्पद हिलचाल जोता सेनाए गोलीबार कर्यो। सेना गोलीबार में एक व्यक्ति घायल। दाणचोरी की प्रवृत्ति में संडोवणी होवानी शंका। गुमला ग्रामीण विस्तारों में जंगली हाथी उत्पात। मोड़ी रात्र 5 एकर खेती में मकाई पाक कचड़ी नाखो। अनेक खेडों ने लाखों रूपया नुकसान। हाथियों आतंक की ग्रामजनों में भयनो माहौल। पटना अलीनगर कॉलोनी में लूंट। बंधक बनाने लूटारुओं लूंट की घटना ने आप्यो हतो अंजाम। लाखों घरेणा और रोकड़ रकम की लूंट कर लूटारुओ फरार। राजकोट गोंडल पंथक में नीलगाय शिकार करती गैंग सक्रिय। कोलीथड़ गरनाड़ा गाम वच्चे सीम विस्तार में नीलगाय शिकार करायो। अजाण्या आरोपी फायरिंग द्वारा शिकार कर्यो होवानी आशंका। वन विभागे तपास शुरू करी। पाकिस्तान की आर्थिक स्थिति कथड़ी रही है। पाकिस्तान में गरीबों की वस्ती 9.5 करोड़ जारी फुगावो 27.4%। विश्व बैंके खेती और रियल एस्टेट पर टैक्स लगावानी साथे जीडीपी 22% टैक्स वसूलवानुं कर्युं सूचन। थाईलैंड की 1500 वर्ष करता जूनी ऐतिहासिक धरोहर सी थेप ने वर्ल्ड हेरिटेज में मळ्युं स्थान। आंतरराष्ट्रीय प्रवासीओ खास करीने इतिहास में रस धरावता जे इतिहासकारों छे अथवा तो मुलाकातीओ छे तेमने मोटे भागे अहींया जोवा आववानी रीत पण छे। 2019 सुधी थाईलैंड की वर्ल्ड हेरिटेज यादी में हतुं काम चलाउ स्थान। तो समाचार सुपरफास्ट में अत्यारे आटलुं ज। नमस्कार।